रक्षा मंत्रालय ने 56 C-295 मध्यम परिवहन विमानों की खरीद के लिए स्पेन की एयरबस डिफेंस एंड स्पेस के साथ करीब 20,000 करोड़ रुपए के अनुबंध पर बीते शुक्रवार को हस्ताक्षर किए। ये विमान भारतीय वायुसेना के एवो 748 विमानों का स्थान लेंगे। भारत में एरोस्पेस इकोसिस्टम का विस्तार करने के लिए टाटा ग्रुप एयरबस के साथ साझेदारी करके भारतीय वायुसेना को 56 C-295 सैन्य विमान तैयार करके देगा। रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता ए भारत भूषण बाबू ने ट्वीट किया, भारतीय वायुसेना के लिए 56 C-295 परिवहन विमान खरीदने के वास्ते रक्षा मंत्रालय और स्पेन की एयरबस डिफेंस एंड स्पेस के बीच अनुबंध हुआ है। अनुबंध के तहत एयरबस डिफेंस एंड स्पेस समझौते पर हस्ताक्षर के 48 महीनों के भीतर उड़ाने सक्षम 16 विमान सौंपेगी। बाकी के 40 विमानों का निर्माण भारत में किया जाएगा। C-295 MW विमान 5 से 10 टन क्षमता का एक परिवहन विमान है। यह अपनी तरह की पहली परियोजना है जिसमें एक निजी कंपनी द्वारा भारत में सैन्य विमान का निर्माण किया जाएगा। टाटा एयरबस ने भारत में C-295 ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट बनाने के लिए यह कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। अनुबंध पर हस्ताक्षर के 10 वर्षों के भीतर इसका निर्माण किया जाएगा। उद्योगपति रतन टाटा ने ट्विटर के जरिए इस पर खुशी जाहिर की। साथ ही उन्होंने दोनों वेंचर को बधाई भी दी है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें सफलता क्लास के YouTube चैनल को।